छत्तीसगढ़ के बीजापुर में रात करीब 9 बजे उस वक्त सनसनी फैल गई जब रक्षित केंद्र में पदस्थ आरक्षक दिलीप तेलम ने थाना बीजापुर के पास अपनी सर्विस राइफल से गोली चलाकर आत्महत्या कर ली। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया और वरिष्ठ अधिकारी तत्काल मौके पर पहुंचे। दरअसल पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार आरक्षक दिलीप तेलम ने अचानक ये आत्मघाती कदम उठाया। घटनास्थल पर मौजूद पुलिस टीम ने स्थिति को नियंत्रण में लेते हुए शव को कब्जे में लेकर पंचनामा कार्रवाई शुरू की। मृतक के पास से कोई सुसाइड नोट बरामद नहीं हुआ है। हालांकि प्रथम दृष्टया मामला पारिवारिक कारणों से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। घटना के बाद मृतक के परिजनों को सूचित कर दिया गया है। वहीं शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया गया है। कोतवाली थाना पुलिस ने मर्ग कायम कर मामले की विस्तृत जांच भी शुरू कर दी है। अधिकारियों का कहना है कि सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए जांच की जा रही है और वास्तविक कारणों का पता लगाया जा रहा है। इस दुखद घटना के बाद पुलिस विभाग में शोक का माहौल है। इसके साथ ही जवानों ने आरक्षक के अचानक निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया है। जांच पूरी होने के बाद ही घटना के पीछे के वास्तविक कारण स्पष्ट हो पाएंगे। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।